हेलो दोस्तों, आज का वर्ड है हिकअप। हिकअप अर्थ होता है हिचकी, यानी गले से निकलने वाली अचानक अनियंत्रित एवं निरंतर आवाज। इसको हम कहते हैं हिकअप या हिचकी। इंग्लिश मीनिंग है सडन यूजुअली रिपीटेड साउंड दैट इज मेड इन द थ्रोट एंड दैट यू कैन नॉट कंट्रोल। सेंटेंस में कैसे प्रयोग कर सकते एक उदाहरण में समझते हैं। डोंट ईट सो फास्ट और यू विल गेट हिकअप्स, यानी इतनी जल्दी मत खाओ वरना तुम्हें हिचकी आ जाएगी। इसी के साथ मिलते एक नए वीडियो में। ऐसे ही चैनल के साथ जुड़े रहिए, हर दिन नए नए वर्ड सीखते रहिए। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।